हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, केम छो। आई होप यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी अच्छे से हैं। और अभी मैं आ रही हूँ बच्चों को स्कूल से छोड़ के, और देखिए मैं कैप्चर करती हूँ ये सीन आप लोगों ने जितना भी कर सकती हूँ। कितने खूबसूरती से ये फॉल के ट्रीज़ लग रहे हैं, देखें आप। बहुत ही प्यारा कलर लग रहा था, तो मैंने कहा आपको दिखाती हूँ। तो यस, बच्चों को मैं स्कूल छोड़ के आ गई हूँ और अब चलते हैं अंदर घर, और चल के हम बनाते हैं ब्रेकफास्ट फॉर माय हस्बैंड, और साथ ही साथ अपने थोड़े से काम फिनिश अप करते हैं। और देखें फॉल का सीज़न बड़े मज़ेदार से जो लीव्स हैं ज़मीन पे गिरे हुए बहुत ही खूबसूरती लग रहे हैं, बहुत प्यारे लग रहे हैं। तो या लेट्स गो इनसाइड एंड लेट्स कुक द ब्रेकफास्ट। सो यहाँ पे मैं बना रही हूँ वेजी ऑमलेट। इसमें मैंने लिया है हरी प्याज ली है, और यानी कि ग्रीन अनियंस, टमेटोज़ एंड सिलेंट्रो, और उसको मिक्स कर लिया। और साथ ही साथ मैंने अपने कर लिए पराठे रेडी, और हमारी गर्मा गर्म चाय भी साथ ही रेडी हो चुकी है। तो अब ये करते हैं ब्रेकफास्ट, और फिर जो भी रूटीन होती है डेली रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ, बिकॉज इट्स गोइंग टू बी क्वाइट अ बिजी डे फॉर मी। सो ब्रेकफास्ट के साथ ही साथ मैंने अपने हस्बैंड का भी लंच प्रिपेयर कर दिया, यानी कि मैंने उनकी रोटीज़ भी बना दी, साथ उनका लंच प्रॉपर रेडी हो चुका है। कबाब, चिकन टिक्का एंड साथ ज़ीरे वाले आलू मैंने बनाए हैं अभी। और अगर आप इसकी रेसिपी जानना चाहते हैं तो डू कमेंट में, ताकि मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। और साथ में आ जाती हैं रोटीज़, एंड रायता भी कर लिया है। तो उनका लंच हो चुका है प्रॉपर रेडी, और ताकि ही डजंट फील हंग्री थ्रू आउट द डे, कुछ ना कुछ मंचन के लिए भी हो और प्रॉपर लंच हो, और साथ रख दिया फ्रूट। सो मैं घर से निकल चुकी हूँ अपना सारे काम फिनिश अप करके, और मुझे आना था डाउनटाउन क्योंकि वी हैव अ वर्क मीटिंग टुडे, और प्लस मुझे तो और भी काम थे डाउनटाउन में। तो यस, मैंने कहा जब तक मैं इधर डाउनटाउन में हूँ मैं आपको थोड़ा सा लुक अराउंड करवाती हूँ। और ये देखिए सामने है स्टैचू, वाओ। इसको देख कर तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। मैंने कहा आप लोगों के लिए कैप्चर करती हूँ इस मोमेंट को। और यस, तो ये है डाउनटाउन दिन में कैसा दिखता है और रात में कैसा होता है, आपने देखा ही होगा मेरे प्रीवियस वीडियोस में। और यस, तो अब यहाँ से मेरे काम हो गए फिनिश अप, और नाउ लेट्स गो एंड पिक अप द किड्स। तो मैं पहुंच चुकी हूँ जामिन के स्कूल पे। इसको पिक करते हैं और फिर इसको ड्रॉप करते हैं। Zamin, how was your day? I made this. What did you make? Can I see that? Scribble Scots. Oh wow, You that's learned a book of it. yeah. Who was that? Sadness. You learned about sadness. This is such a beautiful picture. Wow, Zamin. सामी को ड्रॉप करने के बाद मैं जा रही हूँ अपने वर्क पर, एंड सो स्टे ट्यून। सो मैं हो चुकी हूँ लेट, मुझे मिली 50 मिनट्स की ब्रेक, और इसमें मैं जा रही हूँ बच्चों को पिक करने स्कूल से, और फिर ड्रॉप करूँगी पेरेंट्स के घर पर, और फिर वापस अपनी जॉब पर। सो आई ओनली हैव 15 मिनट्स ब्रेक। दिखाती हूँ आपको टाइम भी, देखें 15:16, यानी कि 3:16 हो चुके हैं। सो या बच्चों को लेते हैं, इनको ड्रॉप करते हैं, 15 मिनट में देखते हैं मैं कितना जल्दी से इनको ड्रॉप कर सकती हूँ। सो स्टे ट्यून। देखिए फाइका आ रही है, तो फाइका पिक करते हैं, साथ ही जैस को पिक करते हैं। और here she is. फाइका, how was your day? Good? सो वर्क से मैं हो गई थी फिनिश अप, और मैं घर पर आई हूँ। यहाँ पे मैंने लिए हैं बैंगन आलू, और उनको चॉप कर लिया है। साथ ही ले लिए टमेटोज़, अनियंस एंड जिंजर गार्लिक, और ये है मसाला जो मैं अपने बैंगन आलू में डालूँगी। और आज हम कुछ अच्छा स्पेशल बना रहे हैं क्योंकि मेरी सिस्टर इन लॉ एंड हर फैमिली इज़ हियर, तो कुछ सोचा गर्मा गर्म और अच्छा सा फ्रेश खाना बनाते हैं और साथ साथ इंजॉय करते हैं। सो जैसे मेरे प्याज और टमेटोज़ जो गल जाते हैं, मैंने फिर उसमें डाला है बैंगन और आलू को, और साथ ही मैं डाल दूँगी मसाला, और फिर अच्छे से इसको मिक्स करना है। आपने इतना अच्छा भून लेना है ताकि आपके जो मसाला है जो सब्ज़ी के अंदर बहुत अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए और टेस्ट अच्छा सा आए। इस टाइम पे मैं रख दूँगी अपने बैंगन आलू को दम पर, और अब हम करते हैं अपने राइस को डिश। और ये है चिकन बिरयानी विद आलू इन इट, इट्स यमी। और देखें यहाँ पे हो चुकी गार्निशमेंट रेडी ऑफ द बैंगन आलू विच लुक्स यम। एंड साथ ही साथ मैंने बनाने रख दिया है ये रोटीज़ को, और रोटी अब बनती है, गर्मा गर्म खाएंगे, मज़े लेंगे और इन्जॉय करते हैं।
यमी। डिनर जैसे फिनिश अप हुआ मैंने रख दिया है अपनी चाय को और साथ इलायची डाली है और साथ टी बैग्स भी डाल दिए हैं। अब हम इसको अच्छे से पकाएंगे और फिर इसमें ऐड करेंगे मिल्क को, और ताकि कड़क सी इलायची वाली चाय हमें मिले जो हमारी पूरे दिन की थकान भी दूर करे और सुकून दे, और मज़े से हम इस चाय को अब इंजॉय करते हैं। सो इतने मज़ेदार खाने के बाद और कड़क चाय के बाद मैं आ गई हूँ अपने किचन में और इसको अच्छे से डीप क्लीनिंग करना है, क्योंकि ऑब्वियसली जब आप कुक करते हैं तो किचन फैल जाता है, गंदा हो जाता है। एंड यस, बहुत ज़्यादा मैसी हो गया, तो मैंने कहा फटाफट इसको ऑर्गेनाइज़ करते हैं, वॉश करते हैं डिशेस को, और फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसका आउटकम कि कैसा दिख रहा है। एंड या, सो स्टे ट्यून। तो यहाँ देखें मेरा किचन माशाल्लाह बहुत अच्छे से डीप क्लीन कर लिया मैंने, बहुत अच्छा साफ़ हो चुका है, ताकि मैं जब सुबह उठूँ इट बी ऑल क्लीन। एंड यस, तो ये था आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा, और अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल, एंड कीप लविंग आवर वीडियोज़ एंड कीप सपोर्टिंग माई चैनल। लव यू ऑल, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।